क्या छींक रोकने से इंसान की मौत हो सकती है? पहले ये जानना पड़ेगा छींक आती क्यों है। तो देखो, जब भी हमारी नाक में धूल या जम्स घुस जाते हैं तब ब्रेन को सिग्नल जाता है कि इन्हें बाहर निकालना है, तो ब्रेन छींक की मदद से जम्स को बाहर निकालता है। पर जब हमें छींक आती है तो वो करीब 160 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से आती है, यानी इतना ज्यादा फोर्स और प्रेशर लगता है। तो अगर तुमने छींक रोकी तो ये प्रेशर तुम्हारी बॉडी के अंदर ही रह जाएगा, जिससे तुम्हारे कान के पर्दे फट सकते हैं, तुम्हारी आंखों की नर्व फूल सकती है, साथ ही साथ ब्रेन में भी प्रॉब्लम आ सकता है। इसीलिए छींक रोकने की कोशिश मत करना।